भारत में एक और कफ सिरप को लेकर डब्ल्यूएचओ का अलर्ट सेहत के लिए बताया जानलेवा। भारत में बनने वाली नकली दवाओं और कफ सिरप को लेकर पिछले कुछ महीनों में लगातार सवाल उठते आ रहे हैं। इसी बीच डब्ल्यूएचओ ने एक और भारतीय कफ सिरप को लेकर अलर्ट जारी किया है। इस सिरप का सैंपल इराक से लिया गया था, जिसके बाद इसे लैब में टेस्टिंग के लिए भेजा गया। बताया गया है कि भारत में बने इस कोल्ड आउट सिरप में डाइथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा ज्यादा पाई गई है, जो सेहत के लिए काफी हानिकारक है। इस कोल्ड आउट सिरप का निर्माण तमिलनाडु स्थित फोर्टिस लैबोरेटरी ने महाराष्ट्र की फार्मा प्राइवेट लिमिटेड के लिए किया था, जिसके बाद अब इस कफ सिरप पर जल्द ही बैन लगाया जा सकता है और साथ ही इस कंपनी के खिलाफ कार्रवाई भी हो सकती है।